सो हेलो गाइस, कैसे हो आप सभी लोग एंड वेलकम बैक हो गया आप सबका एक और नए वीडियो के अंदर। तो गाइस आज की इस वाली वीडियो के अंदर मैं आपको टॉप 5 ट्रक गेम्स बताने वाला हूं। हाँ भाई, वो भी नॉर्मल नहीं यार, बिल्कुल तगड़े लेवल के ट्रक गेम्स बताने वाला हूं जिनके अंदर आपको हाई ग्राफिक्स मिलेंगे, ओपन वर्ल्ड मैप मिलेगा जहां पर आप ट्रक को लेकर है ना बिल्कुल घूम पाओगे। ठीक है, एंड ट्रक भी है ना काफी ज्यादा रियलिस्टिक होंगे, उसके इंटीरियर भी बहुत ही ज्यादा बढ़िया होगा। तो भाई ज्यादा नहीं बोलूंगा भाई, आज की वीडियो है ना सच में बहुत ही ज्यादा कमाल की होने वाली है। तो जिसने भी वीडियो को लाइक नहीं किया फटाफट से वीडियो को लाइक कर दो और साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना ऐसी ही और वीडियोस के लिए। तो चलो यार अब बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं एंड बात करते हैं नंबर 5 वाले गेम के बारे में जिसका नाम है कार्गो ट्रांसपोर्ट सिमुलेटर। हाँ भाई, ये ट्रक गेम है ना स्पेशली लो एंड डिवाइस वालों के लिए है। मतलब यार देखो, इस चैनल के ऊपर है ना आपको हर एक डिवाइस के रिलेटेड गेम्स मिल जाएंगे। अगर आपके पास तगड़े लेवल के डिवाइस है तब भी आपको गेम्स मिल जाएंगे। अगर आपके पास 1 या फिर 2 GB रैम के छोटे डिवाइस है तब भी आपको गेम्स मिल जाएंगे यार, टेंशन मत लो। बात करें हम इस गेम के बारे में तो देखो, इसके अंदर है ना आपको सिमुलेटर यानी ट्रांसपोर्ट का काम करना पड़ेगा। आपके पास यहाँ पर छोटी सी ट्रक होती है, ठीक है, वैन होती है, उससे आपको एक जगह से लेकर दूसरी जगह पर सामान को डिलीवर करना पड़ेगा। जिसके बाद आपको थोड़े बहुत पैसे मिल जाएंगे, तो उन पैसों से आप नए नए यहाँ पर ट्रक्स को खरीद पाओगे एंड आपके पास यहाँ पर बड़ी ट्रक हो जाएगी ना तो आपको ज्यादा पैसे मिलेंगे भाई। तो ऐसे ही करते करते आपको यहाँ पर एक बड़ी सिटी मिलती है, उसके अंदर आपको काम करना पड़ेगा। एंड बात करें हम इस गेम के साइज की तो वो होने वाला है ओनली 53 MB एंड गेम पूरी तरीके से ऑफलाइन रहेगा। अब इसी के साथ बढ़ते हैं हमारी लिस्ट के नंबर 4 वाले गेम की तरफ जिसका नाम है इंडियन ट्रक सिमुलेटर 2। हाँ भाई, अगर आपको एक इंडियन ट्रक गेम चाहिए ना तब आप इस गेम को है ना बिल्कुल इजीली ट्राई कर लेना। ये भी गेम भाई स्पेशली लो एंड डिवाइस वालों के लिए ही है, लेकिन इसके अंदर आपको भाई फुल्ली इंडियन विलेज का फील आएगा। यहाँ पर आपको बहुत सारे कच्चे रास्ते देखने को मिल जाते हैं जहां पर आपको ट्रक्स को चलाना पड़ेगा एंड इसके अंदर भाई अपने इंडियन ट्रक्स है यार, तो भाई गेम खेलने में और भी ज्यादा मजा आता है। वेदर कंडीशन भी एकदम तगड़े हैं, ग्राफिक्स भी भाई आपको डिसेंट टाइप के देखने को मिल जाएंगे। अगर आपके पास 1 GB या फिर 2 GB रैम का डिवाइस है ना तब भी आप इस गेम को बिल्कुल इजीली खेल पाओगे, क्योंकि भाई ये गेम भी स्पेशली लो एंड डिवाइस वालों के लिए ही है। एंड बात करिए भाई हम इस गेम के साइज के बारे में तो वो होने वाला है ओनली 50 MB एंड गेम पूरी तरीके से ऑफलाइन रहेगा। तो चलो यार अब है ना कुछ बढ़िया बढ़िया हाई ग्राफिक्स वाले ट्रक गेम्स के बारे में बात कर लेते हैं, वरना आप तो बोलोगे कि भाई तू तो सिर्फ लो एंड डिवाइस वालों के लिए ही गेम्स बता रहा है, तो वीडियो बंद करके चले जाओगे यार। तो चलो आप कुछ बढ़िया वाले ट्रक गेम्स के बारे में बात करते हैं। तो हमारा नंबर 3 पर जो गेम निकल कर आता है भाई उसका नाम है यहाँ पर द रोड ड्राइवर है। हाँ भाई, इस गेम के अंदर है ना आपको बेसिकली बहुत ही हाई ग्राफिक्स का सपोर्ट देखने को मिल जाता है, जहां पर आप ट्रक्स को भी ड्राइव कर पाओगे, बस को भी ड्राइव कर पाओगे। एंड अगर आप यहाँ पर ट्रक को ड्राइव कर रहे हो ना तो आपको हैज अ ट्रक ड्राइवर यहाँ पर मतलब काम करना पड़ेगा। अगर आप बस को चला रहे हो तो आपको यहाँ पर हैज अ बस ड्राइवर काम करना पड़ेगा। देखो, अगर आप ट्रक चला रहे हो तो आपको यहाँ पर एक जगह से दूसरी जगह पर सामान को सप्लाई करना पड़ेगा, गुड्स को सप्लाई करना पड़ेगा। अगर आप यहाँ पर बस को ड्राइव कर रहे हो तो आपको है ना पैसेंजर को एक जगह से दूसरी जगह पर ड्रॉप करना पड़ेगा। तो भाई काफी ज्यादा कमाल का गेम है, हाई ग्राफिक्स का इसके अंदर आपको सपोर्ट देखने को मिल जाता है। तो भाई ज्यादा नहीं बोलूंगा, गेम बहुत ही ज्यादा कमाल का है, तो चाहो तो इस गेम को ट्राई कर लेना। एंड बात करें हम इस गेम के साइज के बारे में तो वो होने वाला है 181 MB एंड गेम पूरी तरीके से ऑफलाइन एंड ऑनलाइन दोनों ही मोड पर आता है। अब इसी के साथ बढ़ते हैं हमारी लिस्ट के नंबर 2 वाले गेम की तरफ जिसका नाम है ट्रकर्स ऑफ यूरोप 3। हाँ भाई, अगर आपको कम MB के अंदर मतलब कम साइज के अंदर बिल्कुल तगड़े हाई ग्राफिक्स वाला ट्रक गेम चाहिए ना तो भाई इससे बेहतर गेम आपको बिल्कुल नहीं मिलेगा यार, क्योंकि देखो इस गेम का है ना साइज उतना भी ज्यादा नहीं होने वाला है, प्लस इसके अंदर आपको बिल्कुल तगड़े लेवल के ग्राफिक्स मिलते हैं यार। आप देख ही सकते हो यार, बिल्कुल HDR अल्ट्रा HDR बोल लो भाई, उतने तगड़े ग्राफिक्स का इसके अंदर आपको सपोर्ट देखने को मिल जाता है। प्लस भाई गेम बहुत ही ज्यादा बढ़िया है। अगर आपके पास मिनिमम 3 से 4 GB रैम का डिवाइस है ना तब आप इस गेम को बिल्कुल इजीली खेल पाओगे। एंड इसके अंदर भी आपको बहुत सारे यहाँ पर गुड्स वगैरह को सप्लाई करना होगा, मतलब एक सिटी से लेकर दूसरी सिटी तक गुड्स हो जो या फिर ऑयल सोच लो, पेट्रोल डीजल, एक जगह से दूसरी जगह भाई आपको ट्रांसफर करना पड़ता है। ठीक है, एंड इस गेम के अंदर आपको बहुत ही अलग अलग टाइप के ट्रक्स देखने को मिल जाते हैं। तो भाई ज्यादा नहीं बोलूंगा, चाहो तो इस गेम को ट्राई कर लेना। एंड बात करें हम इस गेम के साइज की तो वो होने वाला है 360 MB एंड गेम पूरी तरीके से ऑफलाइन रहेगा। अब इसी के साथ बढ़ते हैं हमारी लिस्ट के नंबर 1 वाले गेम की तरफ जिसका नाम है ट्रक सिमुलेटर अल्टीमेट। हाँ भाई, अगर आपको एक बिल्कुल तगड़े लेवल का ट्रक गेम चाहिए ना तब भाई आप इस गेम को जरूर से ट्राई कर लेना, क्योंकि इस गेम के अंदर ना हर एक चीज आपको बेस्ट देखने को मिल जाएगी। फर्स्ट ऑफ ऑल इस गेम के कंट्रोल बहुत ही ज्यादा बढ़िया है एंड ग्राफिक्स की तो भाई कोई बात ही नहीं यार, बहुत ही ज्यादा कमाल के आपको ग्राफिक्स का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। प्लस इसके अंदर आपको बहुत सारे कंट्रीज के मैप देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि इंडिया हो गया, USA हो गया और भी रशिया, भाई बहुत सारे मैप से देखने को मिल जाते हैं। एंड इसके अंदर मैप की जो सिटी वगैरह होती है ना वो भी काफी ज्यादा रियलिस्टिक है, मतलब एकदम रियलिस्टिक तरीके से इसको डिजाइन किया गया है। प्लस इस गेम के ना सबसे बढ़िया बात यह है कि इसके अंदर आपको जो ट्रक का इंटीरियर होता है ना, मतलब कैमरा एंगल चेंज करके आप जब ट्रक को अंदर बैठकर चलाओगे तो भाई काफी ज्यादा आपको रियलिस्टिक फील मिलता है। ऐसा लगेगा कि भाई आप रियल लाइफ में ट्रक को है ना अंदर बैठकर चला रहे हो। तो भाई ज्यादा नहीं बोलूंगा, गेम बहुत ही ज्यादा कमाल का है। अगर आपके पास यहाँ पर हाई एंड डिवाइस है, मतलब मिनिमम 3 से 4 GB रैम का डिवाइस है ना, तब आप इस गेम
गेम को ट्राई कर लेना। एंड ये गेम का साइज थोड़ा बहुत ज्यादा होने वाला है। बात करें हम इस गेम के साइज की तो वो होने वाला है 1.4 GB एंड गेम पूरी तरीके से ऑनलाइन एंड ऑफलाइन दोनों ही मोड पर आता है। तो यही थे यार आज वाली वीडियो के कुछ कमाल के गेम्स। आई होप भाई एक ना एक गेम आपको जरूर से पसंद आए होंगे। और यार कमेंट सेक्शन में जाकर बताओ यार मैं नेक्स्ट वीडियो किन टॉपिक्स के ऊपर बनाऊं। और अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो भाई फटाफट से वीडियो को लाइक कर दो और साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। तो चलो यार मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय एंड टेक केयर।